हैप्पीनेस कोई कॉम्प्लिकेटेड चीज नहीं है। ये बस तीन सिंपल चीजों में मिलती है। जो बीत गया उसे छोड़ देना, जो अब है उसे फील करना, और जो आने वाला है उस पर थोड़ा सा फेथ रखना। पर हम क्या करते हैं? पास्ट को पकड़ के रखते हैं, प्रेजेंट को इग्नोर करते हैं और फ्यूचर से डरते रहते हैं। जिंदगी का एक सिंपल ज्ञान है, जो चला गया वो वापस नहीं आता, और जो आज है वही असली जिंदगी है। लेटिंग गो वीकनेस नहीं होती, वो एक हीलिंग होती है।